ये इस वक्त ये इलाके की सूरत हाल है, आप देख सकते हैं। ये ग्रीनरी भी और बारिश भी यहाँ पे काफ़ी हो रही है। आज वैसे भी गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा थी। गर्मी के ज़्यादा होने के बाद यहाँ पे अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह रहमत हुई है और बारिश भी काफ़ी की। लेकिन कहते हैं कि ये इन दिनों जो बारिश हो रही है ना, वो फसलों के लिए ठीक तो नहीं है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बारिशें 5-6 दिन इकट्ठी होती रही हैं। लेकिन गर्मी की शिद्दत इतनी ज़्यादा है तो फिर भी बंदा कहता है कि यार थोड़ी सी बारिश हो जाए तो मौसम ज़रा अच्छा हो जाए। यहाँ से हरुणाबाद की हदूद शुरू हो जाती है हमारी, और फैक्ट्री एरिया जितना भी है हमारा सबसे ज़्यादा हरुणाबाद की आबादी में पाया जाता है।
जैसे आपने लाहौर में अनारकली बाज़ार देखा था, ये हुरनाबाद का अनारकली बाज़ार है। ये सारा अनारकली कहलाता है, हुरनाबाद का बाज़ार है ये। आपने पहले लाहौर का अनारकली बाज़ार देखा होगा। ये सारे का सारा बाज़ार हुरनाबाद का है और ये भी अनारकली कहलाता है। यहाँ पे भी आपको जो आपको लाहौर में वैरायटी मिलती थी ना, हूबहू तो नहीं कह सकते कि सेम कह सकते हैं, तो सेम जैसे कि आप लाहौर के बाज़ार देखते हैं एज़ इट इज़ आपको ये हुरनाबाद में भी बाज़ार मिलेंगे।